behind me, there are a lot of riders. There's free bike. आज हम अपने फेवरेट डेस्टिनेशन पे आए हैं और यहाँ पे आने का जो रीज़न है वो है आज हमारे राइडर हरली जी हैं, उनका बर्थडे है। वो अपने बर्थडे का सेलिब्रेशन कर रहे हैं यहाँ पे। तो उसी ओकेजन के लिए हम यहाँ पे आए हैं, इकट्ठे हुए हैं सारे। तो यू विल बी सरप्राइज्ड कि हम यहाँ पे पहुँचे कैसे हैं। तो आपको एक फ्लैशबैक में लेकर चलते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ड्यू का विकास। और आज का व्लॉग है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। आज के व्लॉग में हम अपने एक राइडर फ्रेंड हरप्रीत जी का बर्थडे है, उनको सेलिब्रेट करने के लिए हम जा रहे हैं अपने फेवरेट डेस्टिनेशन जो कि है बॉम्बे पिकनिक स्पॉट। आपने मेरी पहली वीडियोस में भी देखा होगा, हम काफ़ी बार वहाँ पे जा चुके हैं। तो एक अच्छा प्लेस है और राइड करने के लिए अच्छी जगह है। तो वी वांट टू सेलिब्रेट हिज बर्थडे इन राइडर स्टाइल, सो वी डिसाइडेड टू गो ओवर देयर। पता नहीं कैसे मेरे एक्शन कैम के आगे, उसके लेंस के आगे कुछ ग्रीसी मटेरियल सा लग गया, जिसकी वजह से मेरा जो उसका कैमरे का जो रिकॉर्डिंग थी वो ब्लर आ रही थी थोड़ी। अनफॉर्चुनेटली जब राइड पे वापस आने के बाद मैंने इंपोर्ट करी वीडियो लैपटॉप पे, तो तब मुझे पता चला कि जो मेरी सारी की सारी फुटेज थी वो ख़राब हो चुकी है। लेकिन क्या कर सकते थे। आई होप यू विल अंडरस्टैंड। चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं जर्नी। फ्रेंड्स, आई एम ऑल सेट टू लीव और अभी हम निकल रहे हैं बॉम्बे पिकनिक स्पॉट की तरफ। और जो हमारी बाकी की टीम है वो जलंधर से भी निकल चुके हैं और वो यहाँ पे पहुँच जाएंगे 7 बजे के आसपास। थोड़ा सा लेट हो गया प्लान से। एनी हाउस, राइड में सब कुछ चलता रहता है। गया वो मरेगा इतना रहेगा आए पड़े
बॉम्बे पिकनिक स्पॉट तक पहुंचने की। आफ्टर हैविंग ब्रेकफास्ट वी हैव रियल फन और काफ़ी इंजॉय किया, गो कार्टिंग करी, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था।
तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है, और अच्छी लगी है तो आप शेयर तो अपने आप कर ही दोगे। और आई नो आप इतने समझदार हो कि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिया होगा। फिर भी अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत कीजिए, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल नोटिफिकेशन आ रहा है उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी जो लेटेस्ट वीडियोस है उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिलता रहे। कीप वॉचिंग माई वीडियोस, कीप सपोर्टिंग माई वीडियोस, टेक केयर, गुड बाय।